ट्रैक्टर एक्सीडेंट पार्ट 2। और कमजोर दिल वाले पहले वीडियो से दूर रहे, क्योंकि लास्ट वाले एक्सीडेंट में ड्राइवर की जान बहुत मुश्किल से बचती है। नंबर 1, देखो, ये जॉन डियर वाला स्टंट कर रहा होता है, तब अचानक ट्रैक्टर का बैलेंस बिगड़ जाता है और ट्रैक्टर एक टायर पे घूम जाता है। और नंबर 2 पे आता है ये सोनालिका वाला, जिसके दोनों टायर टूट जाते हैं, लेकिन ड्राइवर को एक खरोच भी नहीं आती है। अब लास्ट वाला देखने से पहले जो भी निशु भाई को दिल से मिस करते हैं वो कमेंट में मिस लिखे और जाते जाते वीडियो को एक लाइक जरूर करें। अब नंबर 3 पे आता है ये स्वराज 855 वाला भाई, जो कि अपने ट्रैक्टर को तेज स्पीड से घुमाता है, जिससे ट्रैक्टर पलटते पलटते